मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदन मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलम गरुड़ध्वज माधव माधव वाचि माधव माधव हरि माधव माधव वाचि माधव माधव हरि स्मरन्ति साधव नित्यं सकल कार्येषु माधव सकल कार्येषु माधव ॐ शुभमस्तु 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 महाप्रभु श्री जगन्नाथ बड़ भाई श्री बलभद्र उपासना प्राचीन कालर आम संस्कृति सहित जड़ित श्री बलभद्र चेतना ओड्र भूखंड क्रम विकाश हो आसी श्री बलभद्र बलराम बलदेव और शंकर्षण प्रभृति वैष्णव मानक देवता बोली शास्त्र में उल्लेख अच्छे से पुणी महाप्रभु श्री जगन्नाथ बड़ भाई भाव नीलाचल धाम श्रेष्ठ आसन अलंकृत कर से शंकर्षण ब्रह्म परिवर्तन पाई झंकड़वासिनी माँ सारला पीठर दारु संग्रह सेवक भक्त समस्ते लागि पड़िछन्ति कि वर्षा कि खरा को खातिर न करी दईता पति महापात्र लेंका सेवक क्षत्रिय ब्राह्मण समस्ते प्रभु कर्म रे व्यस्त अर्धरात्र शंकर्षण महाप्रभु दारु भूपतित होला डेरी राति पर्यंत भक्त माने प्रतीक्षा करी रही थिले एई महनीय दृश्य देखिबा पाई एहा परदिन आरंभ हला चौपट काम सीआरपी अच्छी मुझे ठाकुर दारु जमी शुणिली कालकाटारे मु मासे छुट्टी आसली जैक दारु देखी आउ प्रभु बलभद्र दारु मुझे तीन दिन आसूँ जैक छेदन हम आउ ठाकुर दारु जो पाता हम मुझे पाता ई करी से मु बहुत खुशी मुझे तीन दिन है केवल यही काम रही स्वर्गर सनंद पतित पावन
ମହାଦାରୁଙ୍କ ଶାଖା ପ୍ରଶାଖା ଛେଦନ କରି ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ମହାଗର୍ତ୍ତରେ ସମାଧିସ୍ଥ କରାଗଲା ଶାଖା ପ୍ରଶାଖା ଗୁଡ଼ିକୁ। ଏହି ମହନୀୟ କର୍ମରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ଅନେକ ଭକ୍ତ। ନିଜ କାନ୍ଧରେ ଦାରୁରୁ ବାହାରୁଥିବା ଶାଖା ପ୍ରଶାଖାକୁ ନେଇ ମହାଗର୍ତ୍ତରେ ନିକ୍ଷେପ କରି ଆନନ୍ଦ ଲାଭ କରୁଥିଲେ ସମସ୍ତେ। ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଏସବୁ ଦେଖିଲା ପରେ ମାନେ ଖୁବ୍ ଖୁସିରେ ବି ଆଖିରୁ ଲୁହ ଝରି ଆସୁଛି। ଯାହା ହେଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ସେବାରେ କିଛି ସମୟ ଆମେ ପାଇଛୁ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ସେବା କରିବା ପାଇଁ। ଆଉ ହୁଏତ ଆମେ ଜୀବନରେ ସେ ମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ହୁଏତ ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ମାନେ ଛୁଇଁ ପାରିବୁ କି ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ଅଂଶ ବିଶେଷ ଆଜି ଯାହା ହେଉ ଟିକେ ଆମେ ହାତରେ ସ୍ପର୍ଶ ବି କରିପାରୁଛୁ। ଏହାପରେ ଦାରୁ ଚୌପଟ କାମରେ ଲାଗିଥିଲେ ମହାରଣା କୁଳ। ଶ୍ରୀ ଦାରୁଙ୍କୁ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ନେବା ପାଇଁ ଲୋଡ଼ା ହୁଏ ନୂତନ ଶଗଡ଼ି। ଏହି ଶଗଡ଼ି ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରୁ ଆସିଥିବା ମହାରଣାମାନେ ଲାଗି ପଡ଼ିଥିଲେ। ଶ୍ରୀ ଦାରୁଙ୍କ ପାଇଁ ନିର୍ମାଣ ହେଉଥିବା ଶଗଡ଼ିର ଚକ ବରକାଠରେ ନିର୍ମାଣ କରାଯାଇଛି। ସଠିକ୍ ଭାବରେ ମାପଚୁପ କରି ଏହି ଶଗଡ଼ି ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଛନ୍ତି ମହାରଣାମାନେ। ମୁଖ୍ୟ ବରିଷ୍ଠ ମହାରଣା କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କ ଆଖିକୁ ନିଦ ନାହିଁ। କେମିତି ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଏହି କର୍ମ ସୁଚାରୁ ରୂପେ ତୁଲାଇବେ ସେହି ଚିନ୍ତାରେ ତାଙ୍କର ରାତି ପାହି ଯାଉଛି। ନିଜ ସହିତ ଆଣିଥିବା କାରିଗରମାନଙ୍କୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ କରି ସେ କର୍ମ ସମ୍ପାଦନ କରୁଛନ୍ତି। ଆଜ୍ଞା, ଆମର ଯେଉଁ ଶଗଡ଼ିର ବିଧି, ଏଇଟା ଯେଉଁଟା ପରମ୍ପରା ଯାଇକି ଯେଉଁ ବିଧିଟା ଅଛି ଆମେ ସେଇ ବିଧି ଉପରେ କରୁଛୁ। ସେଇଟାରେ କୌଣସି ଅଲମ୍ବିଲମ୍ବ ନାହିଁ, ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ପରମ୍ପରା ନୀତି ଉପରେ ଏରା ସବୁ ଚାଲିଛି। ଏଇ ଯେଉଁ ଶଗଡ଼ି ଆମର ତିଆରି ହେଉଛି, ଇଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ଶଗଡ଼ି ହେଉଛି ଆମର ଚକଗୁଡ଼ାକ ଯେଉଁଗୁଡ଼ାକ ସିଏ ହେଉଛି ସେଗୁଡ଼ାକ ସବୁ ବରକାଠରେ ଚକ ହେଉଛି। ସେ ଯେଉଁ ବରକାଠରେ ଚକ ହେଉଛି ମାନେ ବିଶେଷ ଲୋକ ଏଇଟାକୁ ଗୋଟେ ପସନ୍ଦ କରିବେନି, କାହିଁକି ନା ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର କ'ଣ ଅସୁବିଧା ରହିଛି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଏଇ ବରକାଠରେ ଗୋଟେ ଚକ ତିଆରି କରି ଆସୁଛି, ଯେମିତି ଲୋକମାନଙ୍କର ହିସାବରେ ଆସିବ ସେ ଧାରଣାଠାରୁ ସେ ବରକାଠଟା ହେଉଛି ସେଇଟା ବହୁତ ଗୋଟେ ଜଡ଼ିଆ କାଠଟା ଛନ୍ଦା କାଠଟା। ସେ ଛନ୍ଦା କାଠଟାରେ ତାକୁ ଯେତେ କଣ୍ଟା ବାଡ଼େଇଲେ ସୁଦ୍ଧା ଚାଲିଲେ ସୁଦ୍ଧା ସେ ପଛରେ ଚିପି ହେଇଯିବ, ତା'ର ଭାଙ୍ଗିଯିବାର ସମ୍ଭାବନା ନାହିଁ। ସେଇ ହିସାବରେ ଆମର ପରମ୍ପରା ନୀତି ହିସାବରେ ଆମର ସେଗୁଡ଼ା ସବୁ ହେଇଛି, ଆମର ସେଗୁଡ଼ା ସବୁ ପରମ୍ପରା ନୀତି ନିୟମରେ ହେଉଛି। ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି ଶଗଡ଼ି ମାନେ ଶଗଡ଼ଟା ଆମେ ଯେଉଁଟା ଭାବୁଥିଲୁ ଶଗଡ଼ ଯେ ସବୁ ଜିନିଷ ଏଠି ଥିବ ଅଲରେଡ଼ି ମାନେ ଆସିକିରି ଆସେମ୍ବଲ ହେବ, କିନ୍ତୁ ଏଠି ତିଆରି ଚାଲିଛି ମାନେ ଏଇଟା ରିଅଲି ଷ୍ଟ୍ରେଞ୍ଜ ଜିନିଷ ଗୋଟେ ମାନେ ଲାଗୁଛି ଯେମିତି ମାନେ ଗୋଟେ ମେଟେରିଆଲ ଦେହରୁ ମାନେ ର ମେଟେରିଆଲ ଦେହରୁ ତିଆରି ହେଉଛି ପୁରା। ଆମେ ଭାବୁଥିଲୁ ଗୋଟେ ଶଗଡ଼ ଆସିକିରି ଏଠି ଆସେମ୍ବଲ ହେବ, ଚକା ଫକା ମିଶିକିରି ସବୁ ଆସୁ, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଅଲଗା ଟାଇପ୍ର ସିଷ୍ଟମ ମାନେ କାଠ ଆସୁଛି ଏଠି ସବୁ ସାଇଜିଂ ହେଉଛି, କଟିଂ ହେଇକିରି ବୋଧେ ଏଇଠି କଟିଂ ହେଇକିରି ଆସୁଛି ପାଖରୁ, ତାପରେ ମାନେ ତିଆରି କରୁଛନ୍ତି ସେ ଗୋଟେ ଲାଗୁଛି ଆଉ। ଶ୍ରୀ ଦାରୁଙ୍କର ଏବେ ଗୁପ୍ତନୀତି ଚାଲିଛି କପଡ଼ା ଘେରା ମଧ୍ୟରେ, ଏଥିପାଇଁ ଭକ୍ତମାନେ ଦାରୁଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି। ଦୂରରୁ ଦର୍ଶନ କରି ଭକ୍ତିରେ ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରି ନିଜର ମନ କଥା ଜଣାଉଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ।
अन्यपटे अढ़ंग गड़े चली प्रस्तुति माँ सुभद्रा दारुस्थल आज्ञामाल पहुँचवा पर आरंभ हो समस्त कार्य शबरपल्ली निर्माण यज्ञ मंडप प्रस्तुति सहित परिवेश को सुरक्षित कर जून 2 तारिखर है जगन्नाथ देवस्थान पूर्णिमा आम जदि मे 20 तारिख भितर पुरी में पहुँच जाऊ कौन असुविधा हेनी प्रभु ठीक भाव जी एवं बहु निष्ठार सहित एवं बहु भाव सहित भगवान पूजा अर्चा चलती आप टीवी माध्यम लोक देखिपे पब्लिक जो मैंने आसी पार ना घरे बस टीवी माध्यम जो देखुवे का यज्ञ पूर्णाहुति है राति गोटे बेलू गच वृक्ष छेदन तापर आम तीन दिन निष्ठा से दईतापति ब्राह्मण पंडित मान थे कि जल प्रसक नाति गोटे पर आम हविषण रोसी आम हविषण रात गोटे दुटा गोटे हविषण खाइलु निष्ठा सहित प्रभु काम चलती निष्ठा भाग्य थे मिले क्या एमती के मिलना प्रत्येक मुहूर्त निष्ठा सहित भगवान पाखे रहा पड़ू कहीं ना दारू वृक्ष एमती जे टिके बेनियम हो गले विघ्न हो नष्ट हो प्रत्येक लोक को भी यहाँ भय अच्छी क्या स्वयं भगवान प्रतिष्ठा ही पूजा हे श्रीक्षेत्र नयांचल या बड़ जिन कि ना शरण पंजर बेनी बाहाकु रे मन शरण पंजर बेनी बाहाकु एठी भक्तंकर नाही नथिबा भीड़ देखिबा को मिलुछि भक्त माने मां सुभद्रांक दारु दर्शन करी तन्मय होई जाउछंती अढ़ंग गड़र प्रभु श्री नीलकंठेश्वरंक पीठर एई दारु दिने श्रीक्षेत्र जीव बोली अंचलर भक्त मानंकर भावना मध्यरे रहिथिला मोर जन्म एठी मो जन्मस्थान मु त एठी छोटो बळे एठी रही आसी गच्छ को भी देखि आसी तापर आसंदा 15 दिन काल हब मु दारु को पाखरे रहउछि जगा रखा करछि एवं पूजा भी करछि ये 15 दिन भितर दारूर परिवर्तन यह दिन को दिन बढ़ी चलती गचर कलर चेंज हो चल गचर कलर वर्तमान हलदी कलर पड़गला आगुरु जमी देखा मिलता आज्ञा बहुत परिवर्तन तापर भी माने चंदनर भी माने चंदन बास्ना भी आसूर बहुत प्रकार एमती आस्ते आस्ते पर गचर चलती एमती मोर भी माने एभली सौभाग्य माँ को सेवा करने मत मिलूँ जाओ मु निजी को भी बहुत धन्य मन करते लोक था कि ये करना मत मो जीवन टा सार्थक हो गला जीवन टा सार्थक हो गला जटे की बसी छंती शरण दियंती डाकी शरण दियंती डाकी भुजटे की बसी छंती शरण दियंती डाकी शरण दियंती डाकी शरण रख हे हरि हो शरण रख हे हरि परशुराम को शरण पंजर बेनी बाहाकु हे मन शरण पंजर बेनी बाहाकु चाहा मन चाहारे मन रे मन चाहारे मन शरण पंजर बेनी बाहाकु रे मन शरण पंजर बेनी बाहाकु मुनि माने धाउ छंती हो मुनि माने धाउ छंती जाहु शरण पंजर बेनी बाहाकु रे मन शरण पंजर बेनी बाहाकु शरण पंजर बेनी बाहाकु रे मन शरण पंजर बेनी दारू को मनरे भावे ब्रह्म बोली कहीं जब ठाकुर मंदिर को आसली पूजा करने कि मत बयस से 12 वर्ष मुझे ठाकुर मंदिर पूजा करे
पूजा कर सारिकी हाँ ये गच मूल पानी टोपे दिए एवं पा देला मत कहीं जना पड़े ये माँ को श्रीमुख देखला भाया मत जना पड़े एवं एपटे आसिक देखे शख चिन्ह भाई देखा भाई जना पड़े एवं मुप टे दिए दीप टिके दिए पा टे दिए बसिक कि समय जगन्नाथ स्तोत्र पढ़े ये कैरे तापर मत जो मैंने पचारती मु भावे जेहेतु ठाकुर महिमारु ये दारूर ये दारू में परिणत हो कहीं ये लिंब गचर पत्र मधुर एवं से अनेक लोक आसती ये मुंडिया मारती ये गचर पत्र नहींक्र चखिक मधुर बोली जाती से मैंने भी समस्ते कहीक जाती ये दिन ना दिन दारू में परिणत हो जले देव धोई ये जनमे जे ते पात कर जी कृपा जले देव धोई पतित तारणे उड़ाई बने तो पतित तारणे उड़ाई बने तो पद्म पादे स्थान दे महाबाबू पद्म पादे स्थान दे महाबाहु पद्म पादे स्थान दे ए जनमे जेते पात कर जी रूपा जले देव धोई से लीलामयंकर विचित्र लीलारे समस्ते अंतर्भुक्त सेवक भक्त समस्ते महनीय कर्मरे एकाकार श्री दारु संग्रहर एक पर्व अनेक वर्ष पर आसीथिबारु ए सुवर्ण सुजोग को केही हात छड़ा करूनांती महाप्रभुंकर दिव्य लीला को नहीं आमर एक कार्यक्रम आपण माने आसंता काली संध्या 6टा रे देखि परिबे करुणारू पाई भी मुकती